साथियों, देखिए इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अपनी जो स्पीड होती है ना, टाइपिंग स्पीड है, उसको कैसे इंक्रीज़ करेंगे। मैं मतलब एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, आप उस पर भी ट्राई कर सकते हैं। बाकी आप कई तरीके हैं, एमएस वर्ड पर भी ट्राई कर सकते हैं आप। लेकिन मैं बताऊंगा कि देखिए कुछ टूल्स हैं, मतलब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, उन पर साइट जो दी गई हैं उनसे आप किस तरीके से मतलब कराएंगे। वो ईजी होती हैं काफ़ी, मतलब यूज़ करने में। और बल्कि आप खुद जानते हैं कि कुछ चीज़ें मतलब थोड़ी इंटरेक्टिव होती हैं थोड़ी, है ना, तो हम उनसे आसानी से सीख सकते हैं। और ये सब सारा प्रैक्टिस का गेम होता है। बात ये है इसमें, आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे आपकी स्पीड और एक्यूरेसी उतनी बढ़ती जाएगी। लेकिन टाइपिंग करते समय सबसे फर्स्ट जो हमारा मतलब टारगेट है वो ये है कि हमारी एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए। हमारी एक्यूरेसी एटलीस्ट आप मान के चलिए कि 90+ आए। जब हमारी एक्यूरेसी होगी तो फिर हमारी स्पीड बढ़ जाएगी, ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी हमारी, पर हमारी एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए। और एक बात आप ध्यान रखिए, हमेशा आपको क्या करना है कि आप जैसे मतलब वर्ड टाइपिंग जो स्पीड करेंगे आप, तो आपको कीबोर्ड की तरफ देखना है। आपको कीबोर्ड पर ध्यान देना है, ना कि आपको स्क्रीन पर ध्यान देना है, ना कि कीबोर्ड पर। उसमें मैं आपको देखिए बताऊंगा अभी शायद जहाँ तक है। देखिए मैं आपको एक मिनट अभी बताता हूँ, रुक जाइए, मैं आपको प्रैक्टिकल करके थोड़ा सा बताता हूँ। मैं आपको वीडियो मतलब ऑनलाइन बताऊंगा आगे, इसमें ही आपको स्क्रीन से मैं थोड़ा आपको कीबोर्ड के पास लेके चलता हूँ। रुक जाइए। देखिए मैं आपको बताता हूँ कि देखिए इसमें देखिए जहाँ हमें हाथ रखना है, ठीक है। देखिए एक हमें हाथ यहाँ रखना है एफ पर, देखिए ये जो निशान बना हुआ है ये वाला, और एक निशान रखना है, देखना हमें हाथ यहाँ जे पर, है ना। तो इससे क्या है कि हम एक यहाँ रखेंगे, है ना, और दूसरा हाथ हम इस पर रखेंगे, मतलब राइट हैंड यहाँ, लेफ्ट हैंड यहाँ, और हम यहाँ से ही दोनों हाथों को प्रेस करेंगे ऐसे शिफ्ट। और इसमें ऐसा नहीं है कि कोई आप पहली दफ़ा कर रहे हैं आप टाइपिंग स्पीड, इसमें पहले से ही दिए गए हैं। जैसे आप ये देखेंगे, देखिए एंटर इधर भी दिया गया है एक, है ना, और एंटर देख इधर भी दिया गया है, ये कैप्स लॉक इधर दिया गया है एक, ये ठीक है। तो आप ये मान के चलिए एंटर तो इसमें एक ही है, हाँ है, दूसरा भी इसमें देखिए है एक, देखिए ये वाला एंटर है, ठीक है। यहाँ ये एंटर है कि जैसे आप अपना क्या नाम है वो डालते हैं, जैसे मतलब ऑनलाइन में आप डेबिट कार्ड का नंबर डालते हैं, तो ये वो वाली की हैं। बाकी आप यहाँ वाईफाई के पास आप ये से यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको एक हाथ यहाँ रखना है, प्लस दूसरा हाथ आपको इधर रखना है, और आप ऐसे करेंगे, ठीक है। तो देखिए चलिए मैं आपको एक्सपेरिमेंट करके दिखाता हूँ कि आप किस तरीके से करेंगे। और मेरा विश्वास है कि अगर आप इस तरीके से सीखेंगे तो बहुत आसानी से आप अपने डेवलप कर सकते हैं स्पीड को। ओके, चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। तो देखिए मैं आपको यहाँ लेके चलता हूँ। देखिए ये आपका खुल गया है ना। यहाँ जाएँ, आप कहीं भी जाएँ, आपको ये लिखना है सिर्फ टाइपिंग प्रैक्टिस, ये लिख दिया, ठीक है। जाएँगे, फ़ौरन आपको वो खुलेगी, तो ये आ जाएगा। देखिए ये वाली पहली साइड, वैसे बहुत साइट है, मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि यही साइट है। जैसे typing.com भी साइट है एक, है ना। देखिए आप इसे खोल सकते हैं। तो ये धीरे-धीरे की साइड खुलेगी, आपके नेटवर्क पर डिपेंड करता है कि आपका नेटवर्क कैसा है, ठीक है। वैसे ये थोड़ा टाइम ले रही है। देखिए एक ये जो साइट है, क्या नाम है, ये वाली जो कीब्रो की BR.com, ठीक है। तो इस पे देखिए तुरंत खुल गई है ना। ये सोच शायद थोड़ा टाइम ले रही है, तो मुझे लगता है कि ये ज़्यादा बेहतर है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे आप, देखिए अब ये देखिए मेरी जो स्पीड लास्ट थी वो ये इतनी थी। अब देखिए, अब जैसे ये दिया गया, देखिए मैं आपको कैसे बताऊँ। देखिए ये दिया गया, ठीक है। ये जो सब आर दी गई है, आप यहीं से देखिए कैसे कराएँगे। क्लिक टू, ये क्या लिख रहा है, क्लिक और प्रेस एंटर टू एक्टिवेट, ठीक है। मैंने एंटर कर दिया यहाँ से, ये एंटर हो गया। अब देखिए मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए जैसे-जैसे ये अक्षर मतलब होंगे धीरे-धीरे के स्टार्ट, अब ये उसी तरीके से देखिए यहाँ जो ये आ रही है अपने आप रेड होते आएँगे। देखिए मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, देखिए 1 2 3 स्टार्ट, है ना, ठीक है। रेयर, ठीक है, एक गलत गया, ENTIRE, ठीक है, ARER, ठीक है। ठीक है, तो देखिए फिर मैं यहाँ से ऐसे ही करता हूँ, फिर एंटर, TAIN
TARTEN स्टेन TAREENTER। आपको नीचे नहीं देखना है, बस बात ये है। 1 मिनट। आपको इन अक्षरों पे नहीं देखना है भाई, बस आपको ये देखना है कि मेरी स्क्रीन पर क्या लिख रहा हूँ बस मैं। ना कि आपको वो नहीं लिखना है। NEENT। आपको देखिए मुझसे थोड़ी गलती हो गई है, इसलिए मेरी मेरी मेरे मुझे पता है कि आप ये बोलने के चक्कर में ना मेरी गलत हो गई है। पर फिर भी देखिए आप कितनी देखिए पड़े 28 बार पर एक्यूरेसी में थोड़ी मेरी गिर गई है। अब ये देख सकते हैं, यहाँ देखिए ये वाला, ये आपकी देखिए, ये आपका स्पीड आ रही है, ये आपकी एक्यूरेसी आ रही है। ये चैनल पर ठीक है। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब देखिए ये वाला भी फ़ॉन्ट खुल चुका है ना? अब देखिए ये भी अच्छा है, मैं आपसे ये नहीं कह रहा कि मतलब, लेकिन जिसके जैसा है, जैसे-जैसे आप स्टार्ट कीजिए आप, ठीक है? जैसे अब देखिए, अब इसमें से होते जाएगा। जैसे आपको इंटरमीडिएट करनी है, लीजिए। कमिंग इंग्लिश वर्ड्स स्टार्ट, ठीक है? अब स्टार्ट वर्ड्स पे कंटिन्यू, है ना? विल बिगिन बाय इंट्रोड्यूसिंग द मोस्ट कॉमन इंग्लिश वर्ड। इंट्रोड्यूस आइए, आइए, आइए। Thank you. Thank you, sir, for letting me in. देखिए इस तरीके से आप यहाँ ये मतलब थोड़ा और अच्छा है ना? इसमें क्या है कि आपको थोड़ा वॉच भी आएगी, तो ये थोड़ा आई थिंक मुझे लगता है कि ये आपके लिए ठीक है। आपको बस यहाँ देखना है कि आपको लीजिए, हो गया नहीं? तो इस तरीके से आप करेंगे, बड़े इस तरीके से आप वो कर सकते हैं। और थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।